इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम करेंगे कि मतलब ये वीडियो है मेरे पास ड्रॉप में, मैं वापस जाता हूँ, ठीक है। ये मैं सर्च ड्रॉप करता हूँ, ठीक है। ये एक वीडियो मैंने बनाई थी एक दोस्त के साथ, तो मैं वापस जा रहा हूँ प्रोफाइल पे। अभी उसके बाद जब आपने स्क्रीनशॉट लेनी है तो उसके बाद आपने क्या करना है, आपने इस तरह करना है कि 3 डॉट्स पे क्लिक करना है, सेटिंग एंड प्राइवेसी यहाँ पर क्लिक करना है, और नीचे जाकर आपने यहाँ पर रिपोर्ट ए प्रॉब्लम यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। ये अभी थोड़ा नेट स्लो है, अभी 1 मिनट इंतजार। हाँ, ये आ गया है। तो यहाँ पर सारे जितने भी आपको मतलब प्रॉब्लम्स जहाँ पर भी आ रही है, आप यहाँ से आप वो हल कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ नीचे